हेलो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में मैंने आपको फोनिक साउंड, फोनिक साउंड एक्टिविटीज़ एंड 2 लेटर वर्ड्स बताए थे। तो आज हम कुछ और 2 लेटर वर्ड्स सीखेंगे। अगर आपने मेरे लास्ट वीडियो नहीं देखे हैं तो उनका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है, तो उन्हें भी देख लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं 2 लेटर वर्ड्स। ए डी, एड, एड, एड। ए जी, एग, एग। A B, ab, ab. A B, ab. A G, egg. A D, add. E D, add, add. E G, egg, egg. E N A N N. E T, eight, eight. एक बार फिर से इसको रिवाइज करते हैं। ई टी एट, ई डी एट, ए जी एग, ई एन एन। आई डी ई ड इड, आई जी ई ग इग, आई एन ई न इन, आई पी ई प इप, आई डी इड, आई जी इक, आई पी इप, आई एन इन। अगर बच्चों को ये 2 लेटर वर्ड्स आ जाते हैं तो इन्हें साइड वर्ड की हेल्प से बच्चे इजीली 3 वर्ड रीडिंग और रीडिंग सीख सकते हैं। ओ जी ऑग, ओ टी ओ ट ऑट, ओ पी ओ प ऑप, ओ जी ऑग, ओ टी ऑट, ओ पी ऑप। एन ओ न ओ नो, जी ओ ग ओ गो, एस ओ स ओ सो, एन ओ नो, एस ओ सो, जी ओ गो, यू जी अ ग अग, यू एन अ न अन, यू पी अ प अप, यू टी अ ट अट, यू टी अट, यू जी अग, यू एन अन, यू पी अप। एम वाई माई, एम वाई माई। बी वाई बाय, बी वाई बाय। बी वाई बाय, एम वाई माई। इसके अलावा आप इस तरह की शीट बना के भी बच्चे को 2 लेटर वर्ड रीडिंग सिखा सकते हैं। जैसे देखिए, मैंने यहाँ पर ए ई आई ओ यू वाउल्स लिखे हैं और इधर पर आपके सब लेटर्स लिखे हुए हैं। तो स्टार्ट करते हैं बी से। बी ए बै, बी ई बे, बी आई बी, बी ओ बो, बी यू ब। जी ए गे, जी ई गे, जी आई गी, जी ओ गो, जी यू ग। एल ए ले, एल ई ले, एल आई ली, एल ओ लो, एल यू ल। टी ए टे, टी ई टे, टी आई टी, टी ओ टो, टी यू ट। इस तरह से आप 2 लेटर वर्ड्स को बच्चों को सिखा सकते हैं। इन साइड वर्ड की हेल्प से बच्चे इजीली 3 लेटर वर्ड सीख सकते हैं। जैसे देखिए, यू जी अग से मग, इस तरह से पग, बग, काफ़ी वर्ड बनते हैं। और बच्चों को इसके साथ ही ये बे, बी, बो, ब, इस तरह से भी आप उसको प्रैक्टिस करा सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं 3 लेटर वर्ड्स लेके आऊँगी विद द हेल्प ऑफ दीज साइड वर्ड्स। थैंक फॉर वॉचिंग द वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड प्रेस द बेल आइकन एंड शेयर करें एंड कमेंट करें।